एक बार ऐसे ऐड मुझे मिल रहे हॉट ब्रांड, लेकिन क्या करे, पपी पेट का सवाल है, करना पड़ेगा, डालना पड़ेगा। और वो जो मैं ऐड में वो डालूंगी सब लोग यूज करना, ठीक है? मैं सरप्राइज है, मैं नहीं बोलूंगी। जब मैं इंस्टाग्राम पे डालूंगी तो सब लोग यूज करना। मैम हम लोग इधर प्रमोट करेंगे हैं रोड पे। मोदी जी मुझे फांसी लगा देंगे कि ये रोड पे क्या हो रहा है। हाँ? समझ में आ रहा है फालतू बातें क्यों कर रहा है ये? और तुम लोग मीडिया से भी नहीं है ना, तुम लोग ये मीडिया से नहीं है। ए चलो साइड हो जाओ। भाग यहाँ से, लिमिट में भाग, बंद कर, बंद कर। ये मजाक उड़ा रहे हो? इज्जत में हूँ, इज्जत में रहो, मजाक नहीं चल रहा इधर। पता नहीं तुम लोग यही छापो। तो फॉलोवर है ना, वो आप लोग गलती से बात करो तो आप चिल्लाएंगे ना। वही तो ना डियर, थोड़ा रेस्पेक्ट से बात करो। सॉरी तो बोलो। सॉरी मैडम। मैं सबको, सब आम इंसान सबको रिस्पेक्ट करती, इसका मतलब नहीं कि तुम लोग फालतूगिरी करो। नेवर नेवर डू दैट। अंडर एस्टिमेट मुझे करना मत। सटक गई ना मेरी, खत्म। क्या हो रहा है यार? हाय राखी जी। हाय राखी जी, कैसे हो राखी जी? मैं ठीक हूँ। आपका बहुत बड़ा फैन है। जितना मलाइका वो करीना का गाना नहीं चलता उतना आपका गाना चलता है। इधर आके बोल सामने। हिम्मत है तो सामने आके बोल। फिर करीना और मलाइका तेरी बैंड बजाएगी। आप हो तो भी कोई टेंशन नहीं है। राखी जी कौन बोलो? हाँ जी बोलिए। इधर आइए। कौन बोलो? 10 मिलियन हो गए गाने को। राखी जी पार्टी नहीं दिया आपने? पार्टी नहीं दिया, 10 मिलियन हो गए। पार्टी तो बनती है। आपका यूट्यूब चैनल भी आ गया। कौन कौन? कांग्रेस हाँ, तुम लोग की वजह से सीख रही हूँ मैं, पर मुझे चलाना नहीं आता। तो मेरे पास जो वीडियो होते हैं वो मैं डालती हूँ। बहुत अच्छे से। मैं कैसे करूँगी? मैम बहुत पैसा है। तुम लोग को बताओ ना यार, तुम लोग हेल्प नहीं करोगे तो कैसे करेगा? कोई तो हैंडल करो यार मेरा यूट्यूब चैनल। देखिए यूट्यूब इधर है, यूट्यूब इधर है, इधर है क्या कैप वाले अंकल। हाँ जी दोस्तों, सो मुझे अपना यूट्यूब चैनल मैंने बनाया है जी मैम। और मैं अनकट सब डालने वाली हूँ। बहुत सारी चीज़ें मैं लोगों को बताने वाली हूँ। कैंसर कैसे होता है, बहुत सारी चीज़ें मैं अपने चैनल पे बताऊँगी। हाँ, बिकॉज मैं MBBS भी हूँ। MBBS कब किया आपने? क्यों तुझ पे? वाई एक्सक्यूज मी, मैं हिंदी में बात करती हूँ, दैट्स व्हाई यू डोंट अंडरस्टैंड। नहीं मतलब मैं भी तो हिंदी में बात करूँ। सो मेरे साथ तुम लोग, आप डंडा लेके क्यों बैठ गए? क्या रखेगा? बेचारा कब से खड़ा है। हाँ बहुत मेहनत। चिप्स खाओगे आप? हाँ। तो मैम आज कौन सा प्रोटीन लिया? प्रोटीन है ना मेरा, मैं प्रोटीन लिया। मेरी बॉडी में प्रोटीन सूट ही नहीं कर रहा, आई डोंट नो व्हाई। मैं बीमार हो जाती हूँ यार। ये तुम लोग बातें कर रहे हो, तुम ये बताओ ना इंस्टाग्राम के फॉलोअर्स कैसे बढ़ाते हो? मेरे को नकली नहीं चाहिए, मुझे असली वाले चाहिए। मैम सबको बोलो अपने चैनल पे प्रमोट को बोलो। हाय फैंस, मैं हूँ राखी सावंत और मेरे जो इंस्टाग्राम चैनल है, करोड़ों मेरे फैंस हैं, तो मुझे फॉलो करो। राखी सावंत 2511, राखी सावंत 2511। और मेरे यूट्यूब को भी सब्सक्राइब करो। भैया मैं आप लोग को इतना एंटरटेनमेंट देती हूँ, नहीं करोगे तो याद रखना, यूट्यूबर हो तुम सब, यूट्यूबर हो, याद रखना। मेरा फैलाओ। मैं डायरेक्ट हेलीकॉप्टर से आऊँगी जिम में और जिम से हेलीकॉप्टर से भाग जाऊँगी। हाँ, अगर हेलीकॉप्टर दिखे तो समझो मैं ही हूँ उसमें। ड्रोन लगाएंगे। छोटू यही है मैम, यही था वो। कल सब लोग मुझे यहाँ पे चिल्ला रहे, तुम अकेले केक काटा करके। सब मुझे चिल्ला रहे। ऑडियो बंद करो। पार्टी तो दे रहे आप, केक तो तकिया लेकर आए हो क्या? किसके लिए ये तकिया लेके क्यों घूम रहे हैं? ऑडियो बंद। ये छोटू ऑडियो बंद कर। राखी जी केक तो काटने वाले हमारे साथ। केक मेरे ख्याल से सारे गामा काटेगा ना यार, ये भी मैं काटूं क्या? सारे गामा जी आप कुछ तो करें, मेरे फैंस ने फॉलोअर बढ़ा दिए। हेलो सारे गामा कंपनी, कुछ तो करो। अरे नीचे तो उतरने दो। अरे नीचे तो उतरने दो। छोटू देखो, ये मेरा गाना नहीं लगा रहा है, देखो। राखी जी 1 मिनट वाला फोटो मार देना, 1 मिनट रुक जाना, फोटो क्लिक कर। जा रहा अब जाइए।
हाँ फाइन, कैसे हो? राखी जी इधर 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 फर्स्ट। राखी जी एक डांस हो जाए। अरे राखी जी फोटो फोटो। हाँ हाँ, बड़े दरवाजा की क्यों? अरे बस हाँ इधर मेरे इधर देखो, मेरे इधर हाँ बहुत सही। पतली हो रही हूँ क्या? अरे एकदम लग रहे हो अंगार। मैम नहीं इधर। नहीं, देखो यहाँ पे मैं हर आम इंसान के साथ सबके साथ अच्छा रहती हूँ, तो कोई फालतू बात ना करे, है ना? जी जी हाँ मैम। हाँ मैम 10 मिलियन हो गया, पार्टी नहीं दी। मैम पार्टी का बोल रहे आप? किसके साथ? पार्टी हम लोग के साथ ही। हम लोग के साथ। तुम लोग के साथ ना? हाँ। हेलो सारे कमा वालों, इज्जत में पार्टी दो 10 मिलियन का। यार 11 मिलियन हो गए ना, पता नहीं कितने मिलियन हो गए। 11 हो गया। कल चेक किए थे 10 था। वाओ, थैंक यू गॉड। आप देते हो तो छप्पड़ फाड़ के देते हो। रोज 1 लाख फैन दे रहे हो, लेकिन ये 1 लाख फैन मेरे इंस्टाग्राम को क्यों नहीं लाइक करते एवरीडे? हो जाएगा मैम, एक दिन जरूर हो जाएगा मैम। जाओ। हाँ, अभी मुझे ऐड भी बहुत धाड़ मिल रही है, बहुत जल्दी डालने वाली है। कौन सा ऐड मिला? छी, वो ऐड तुम देखोगे तो बोलोगे भाई कैसी ऐड है। अरे मुझे कैसे एक गंदे ऐड मिलते हैं, ऐसे ऐड मिलते हैं। लेकिन क्या करे, पॉपी पेट का सवाल है, करना पड़ेगा भाई। वो अपना काम नहीं है, समझ रहे हो? ये अपना काम नहीं है, लेकिन इधर माइक ले रहा पीछे। क्या हुआ? ये आपको ऐसे ऐड मुझे मिल रहे हैं, हॉट ब्रांड। लेकिन क्या करे, पॉपी पेट का सवाल है, करना पड़ेगा, डालना पड़ेगा। और वो जो मैं ऐड में वो डालूंगी, सब लोग यूज करना, ठीक है? मैं सरप्राइज है, मैं नहीं बोलूंगी। जब मैं इंस्टाग्राम पे डालूंगी तो सब लोग यूज करना। मैम हम लोग इधर प्रमोट करेंगे। हैं? रोड पे मोदी जी मुझे फांसी लगा देंगे कि ये रोड पे क्या हो रहा है। चलो सबको लाइसेंस लेना पड़ेगा। बाय। थैंक यू मैम।